ये बताइए आप कहाँ से हैं? ये हम विराटनगर नेपाल से हैं। नेपाल से हैं। तो ये बताइए नेपाल से डायरेक्ट अलीगढ़ ट्रेन आती है या दिल्ली होके आते, कैसे आते हैं हम तो दिल्ली होके आते हैं, जोगबनी से डायरेक्ट ट्रेन है अलीगढ़ की। अच्छा, डायरेक्ट ट्रेन भी है अलीगढ़ से। तो नेपाल के लोग तुम्हारे सामने आते भी हैं और ठीक होके जाते हैं। देखिए आपको मैं बताऊँ, ज़बरदस्त वाला आपका बैक पेन था, L45 डिस्क बंद हो गई थी और मतलब कहने में कंडीशन इनकी बैक की ज़्यादा ख़राब थी और लास्ट स्टेज का इनका सर्वाइकल हो गया था, क्योंकि इनकी गर्दन बिल्कुल मूव नहीं कर पाती थी और हम हिलाते थे, इन्हें बड़ी तकलीफ़ होती थी। मगर इन्होंने सहन करके, और ये हमारे पास तीसरी बार आए, सहन कर तीसरी बार आए ना, तीसरी बार, हाँ, सहन करके हम पे भरोसा करके अपने जैसे भी ये इन्होंने ट्रीटमेंट लिया और ट्रीटमेंट लेने के बाद में अब ये इंटरव्यू देंगे। कैसे देंगे ये बताएं आप अपनी प्रॉब्लम को बताएं, और कब से प्रॉब्लम थी, क्या किसी ने ऑपरेशन बोल रखा था, वो बताएं। हमको तो 6-7 साल से सर्वाइकल का प्रॉब्लम था और L4 L5 का ये भी लगभग 4-5 साल से प्रॉब्लम। और नी घुटनों में भी बहुत दर्द था? घुटनों में भी हल्का हल्का दर्द होता था और ये यहाँ से पेन होकर यहाँ एरी तक जाता था, यहाँ तक। तो अच्छा, कहीं किसी डॉक्टर ने ऑपरेशन बोल रखा था? नहीं, ऑपरेशन हम किसी डॉक्टर से उधर तो नहीं दिखाए, क्योंकि इसमें एलोपैथिक तरफ इसका इलाज नहीं होता है सुनी थी, इसलिए हम यही यूट्यूब देख के यहाँ पर आए हैं और भरोसा करके इलाज करा रहे हैं और बहुत सुधार है। मशीन लगा दो उनके, तो मतलब क्या नाम है, बहुत सुधार हो काफ़ी। अब आपको काफ़ी रिलीफ, मतलब बीच में ऐसा लगा था आपको कि मैं ठीक हुआ नहीं हुआ, और शुरू में भी आइडिया था कि मैं ठीक हो जाऊंगा, आपका यही वर्ड बोलते थे कि मैं ठीक हो जाऊंगा। तो शुरू में तो हम अपने परिवार के सब हमको रोक रहे थे, नहीं मत कराओ, बहुत ज़्यादा पैसा लग रहा है, लेकिन हम सब के बात काट के अपने ऊपर में हम इलाज कराएं और हमको फायदा भी हुआ है। हाँ, जैसे ये सोचा होगा कि पैसा भी खर्च होगा और तुम ठीक इतने साल से नहीं हुए, 600 साल से, तो अब क्या ठीक हो गए, पैसा बेकार जाएगा। अगर आपने देखा हो और भी पेशेंटों का देखा हो, क्योंकि आप तीसरी बार आए, आपसे जानकारी ज़्यादा कोई नहीं हो सकती किसी को भी, क्योंकि जो भी आपके साथी गए हों वो ठीक हो गए चले गए हैं या आपने देखा हो। तो ये बताइए, जैसे किसी की आप भी समझते हैं, ये समझदारी का ही ट्रीटमेंट है। जैसे लोग जो समझदारी से लेते हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं, और जो जल्दबाजी करते हैं वो अधूरे भी रह जाते हैं। मैं आपको वो बताऊँगा, जैसे जिसका बीमारी होती है, तो जब हमने 7 साल से वो करा में टाइम लिया, तो कुछ टाइम और देना चाहिए हमें। कोई भी मैं नहीं, कोई भी डॉक्टर पर विश्वास करना चाहिए, जो भी डॉक्टर हो उस पर विश्वास करके ट्रीटमेंट लेना चाहिए। तो और यही हमारा इलाज है, और आपने देखा वो ज़्यादातर लोग ठीक ही होकर जाते हैं, ज़्यादातर देख रहे हैं ठीक होकर जा रहा है। हाँ, क्योंकि आपसे ज़्यादा जानकारी किसी को नहीं है इस टाइम यहाँ पर। मुझे भी बहुत रिलीफ हो रहा है। जी जी ठीक। और तो आशा करते हैं और भरोसा रखे हैं, इसलिए बारंबार आ रहे हैं, 3 बार आ चुके हैं, और ज़रूरत पड़ी तो आगे भी आ सकते हैं। आगे भी आएंगे। आपसे ज़्यादा हमारे बारे में जानकारी आप किसी को नहीं होगी, क्योंकि आपने बहुत लोगों को देखा, बहुत लोग आपके सामने गए हैं और बहुत आपको एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा है। और आपको पता भी होगा कि मुझे बहुत प्रॉब्लम थी सर्वाइकल में, मेरी नी घूमती नहीं थी। आपने एक चीज़ बताई थी मुझे कि क्या नाम है, कि शुगर या क्या बताया था, बीपी शुगर दोनों है हमको। हाँ, कितने शुगर का लेवल कम हो गया है। मेडिसिन पहले 800 mg का हम 2 टाइम खा रहे थे, 800, अभी 500 mg का 2 टाइम चल रहा है। और बीपी भी भी कंट्रोल है। बीपी भी ठीक है, इनका बीपी भी ठीक हो चुका है, और इनका क्या नाम है, शुगर लेवल भी कम हुआ है, शुगर भी कंट्रोल होती जा रही है, शुगर भी, और शरीर में भी तो ताकत आ रही होगी, शरीर भी हल्का होता जा रहा होगा, जो पहले वीकनेस होती होगी वो वीकनेस नहीं होगी अब। ठीक है, बहुत अच्छा। और आपकी सेहत भी थोड़ी, मतलब मोटापा, ये पेट वेट सब ठीक हुआ है, ये ऐसा है नहीं? ठीक है।